What I want to tell you this morning, that change is possible. जो आज की सुबह मैं आपसे बात करना चाहता हूँ वो ये है कि जो बदलाव है, परिवर्तन है, वो संभव है. Friends, change is possible. बदलाव संभव है. Every saint has a past. हर एक संत का एक इतिहास है. And every sinner has a future. और हर एक पापी का एक भविष्य. Hallelujah. Hallelujah. Every saint has a past. हर एक संत का एक इतिहास है. And every sinner has a future. और हर एक पापी का एक भविष्य है. And the change is available for anybody and everybody. और जो बदलाव है वो हर एक के लिए उपलब्ध है. There was a young man called Tony Campolo. और एक व्यक्ति था टॉनी Campolo. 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 This Tony Campolo, he was a wonderful young man. और ये जो टोनी था वो बहुत ही अच्छा जवान व्यक्ति था. Tony was passionate for the Lord. और वो टोनी वो परमेश्वर के लिए बहुत ज़्यादा जोशीला था. One day he went to a city. और एक दिन वो एक शहर गया. And at 3:30 morning, he was not feeling sleepy, and this city was a happening city. So many, things were still open in that city at night. और 3 बजे सुबह उसे नींद नहीं आ रही थी और वो जिस शहर में रहता था वो बहुत उस जगह में सारी चीजें सारी खुली हुई थी. And so Tony went to a place to have snacks and tea. और टोनी एक जगह गया ताकि वो चाय और कुछ खाने के लिए ले सके. As he went there, जैसे वो गया, he found 8-9 prostitutes. They were there. और उसने पाया कि 8-9 वैश्य वहाँ पे थी. And so Tony was having his snacks. और जो टोनी है वो कुछ खा रहा था. And then he heard two prostitutes there talking. और उसने सुना कि दो वैश्याएं बात कर रही हैं. One said, you know what? Tomorrow is my birthday. और एक बोली तुम्हें पता है कल मेरा जन्मदिन है. So other one was saying, oh, that's wonderful. और दूसरे कहा कि हाँ बहुत ही अच्छा है. So what do you want me to do? और तुम क्या चाहती हो कि मैं तुम्हारे लिए करूँ? You want me to get a cake for you and sing for you? क्या तुम चाहती हो कि मैं तुम्हारे लिए केक लाऊं और मैं तुम्हारे लिए गीत गाऊं? But this birthday girl, she protested. She said, why you have to do all this thing for me? और वो जो जिसका जन्मदिन था वो लड़की बोलने लगी नहीं तुम्हें ये सब चीजें करने की क्या जरूरत है? Why should I have party now where in my life I never had birthday celebration? और मैं क्यों अपने जीवन में ये पार्टी करूं क्योंकि मैं कभी भी अपने जन्मदिन का उत्सव नहीं मनाता. Nobody ever celebrated birthday for me. और किसी ने भी मेरे जन्मदिन को कभी नहीं मनाया है. So I'm just telling you that tomorrow is my birthday. और मैं बस तुम्हें बता रही हूँ कि कल मेरा जन्मदिन है. And the next day. और फिर अगले दिन. No. Tony was hearing all these things, okay? और टोनी इन सारी बातों को सुन रहा था. Next day again, 3 o'clock morning, Tony went to the place. और टोनी अगले दिन फिर से 3 बजे उसी जगह पे गया. And there was a beer bar. और वो एक बियर बार था. And Tony went there. और टोनी वहाँ गया. And he had already planned a birthday party for this girl who was a prostitute, and he had already planned with this the bartender. और उस लड़की टोनी ने वो लड़की के लिए पहले से बियर बार में जन्मदिन का सारा चीज पहले से योजना बनाया था और सब कुछ तैयार कर लिया था. And then there was all decoration and everything. और सारी चीजें वहाँ पे सब कुछ सजाई गई थी. Again this prostitute with her friends, as they entered in this bar. और जैसे ही वो दोनों वैश्या अपने दोस्तों के साथ इस बियर बार में फिर से घुसी. Everybody started singing for her. और सब लोग उसके लिए गाना शुरू कर दिए. And she was surprised. और वो बहुत ज़्यादा आश्चर्यचकित हो गए. Oh, it's her birthday. Oh, इसका जन्मदिन है. She started crying. और वो रोने लगी. And the owner of the bar, he asked Tony. और उस बार का जो मालिक था, उसने टोनी से पूछा. Hey Tony, why do you do that? Oh Tony, तुमने किया क्यों? And I heard that you were praying for this girl. और मैंने ये भी सुना कि तुम इन लड़कियों के लिए प्रार्थना कर रहे थे. He said yes. उसने कहा हाँ. He said it seems that you are a preacher. और उसने कहा कि लगता है कि तुम एक प्रचारक हो. He said yes, I'm a preacher. उसने कहा हाँ मैं एक प्रचारक हूँ. So he asked which church do you belong? और फिर उसने पूछा कि तुम किस कलीसिया से हो. He said I belong to a church that gives birthday party at 3 o'clock morning. और उसने कहा कि मैं एक ऐसे कलीसिया से मैं हूँ जो 3 बजे सुबह बर्थडे पार्टी दूसरों के लिए उत्सव मनाता है. I belong to a church who love people as they are. और मैं उस कलीसिया से हूँ जो दूसरे लोगों से इस प्रकार प्रेम रखते हैं जैसे वो हैं. Friends, I want to tell you this morning that every person has a right to
to have a change in their life. और मैं आज की सुबह आपसे बातचीत करना चाहता हूँ इस बारे कि हर एक व्यक्ति के पास ये अधिकार है कि वो बदल जाए. Many times we live a life, you know, life, a very different life Monday to Saturday, and Sunday we are very different. और बहुत पर मित्रों हम ऐसा जीते हैं कि मंडे से लेकर सैटरडे तक हम दूसरे व्यक्ति होते हैं और संडे के दिन कुछ और. And we try to look like good. और हम कोशिश करते हैं कि हम अच्छे दिखें. And we do acting. और हम नाटक करते हैं. And you know, inside there is something else going on, but on the face something else. और अंदर तो कुछ और चल रहा होता है लेकिन चेहरे पे कुछ और बात होती है. We try to act like a movie sometime in the church. और बहुत बार हम एक फिल्म की तरह हम कलिसिया में भी हम नाटक करने की कोशिश करते हैं. Not only Bahubali 2, we make Bahubali 10. और बाहुबली 2 ही नहीं लेकिन बाहुबली 10 तक बना देते हैं हम. And then when we go out on the street. और जब हम बाहर सड़क पे जाते हैं. Our life becomes so different. हमारा जीवन पूरी तरीके से बदल जाता है. Paul is saying that as if I am wearing Christ. और जैसे वो बोलता है कि जैसे मसीह में पूरी तरीके से हूँ. I am wearing. Like Christ is my clothes. और मैं मसीह को पहने हुए हूँ. The Bible says in Romans that transform your mind. मैं और रोमियों में ऐसा कहता है कि अपने मन को बदल दो. Transform the way you are thinking. और उस तरीके को बदल दो जिस प्रकार से तुम सोचते हो. Change. The way you have been thinking because of your personal experience. और जो तुम्हारा निजी अनुभव हुआ है उस वजह से अपने सोचने का पूरे तरीका बदल दो. Turn with me, Luke chapter 5. मेरे साथ खोल ले लुका अध्याय 5. There's a story of Levi. He is also called Matthew. और यहाँ एक लेवी के बारे बात हो रहा है जो मत्ती भी कहलाता है. And we'll see Matthew chapter, Luke chapter 5, starting from verse 17 to 32. और हम यहाँ पढ़ेंगे लुका अध्याय 5 का 27 to 32. और 27 से लेकर 32 पद तक. And we see that this story of Matthew is very interesting. और हम देखेंगे यहाँ मत्ती की जो कहानी है वो बहुत रुचिकर है. Now who is this Matthew? और ये मत्ती कौन है? Matthew is a Jew. और मत्ती एक यहूदी है. And he is, you know, working with the Roman government. और वो रोमी सरकार के साथ वो काम करता है. To take the tax from the fellow Jews. और जो वहाँ पे जो यहूदी भाई है बहन है उससे वो चुंगी लेता था. And sometimes he takes extra. और बहुत बार वो कुछ अन्य भी लेता था. So that he can fill his pocket also. ताकि वो अपना जेब भी भर सके. Now this Matthew, he was. You know, a person of position. और ये जो मती था, वो एक पद में रहने वाला एक व्यक्ति था. Like a judge in India, you know, they cannot go and be super in the social programs and all. Like Matthew had the restriction from the Roman government, he could not just go and mingle with everybody. और जिस प्रकार से भारत देश में कोई जो न्याय लेता है. और जज है वो हर जगह नहीं जा सकता. उसी प्रकार से जो मती है उसके पास भी इस बात का वो था कि वो कहीं भी ऐसे नहीं जा सकता. He was very in the position of you know influence. और वो एक प्रभावशाली व्यक्ति था. He was very important person. और वो बहुत ही महत्वपूर्ण व्यक्ति था. And he was working for the Roman government. और वो रोमी सरकार के लिए काम करता था. So when the Roman government is there and this all the Jew people are like a slave or Jew are they have to pay the tax to the government, they are always angry with the government. और जैसे रोमी सरकार है और जो सारे बाकी यहूदी लोग हैं वो बहुत ज़्यादा गुस्सा होते थे अपने सरकार से और क्योंकि उन्हें पैसा देना पड़ता था. So that was an anger actually. और वहाँ पे एक गुस्सा है. And everybody, all the Jew people, they were angry with Matthew. और ये सारे यहूदी लोग मत्ती से बहुत ही ज्यादा गुस्से में रहते हैं. You are taking tax. You have to fight for us, but you are fighting for the Roman government. और तुम हमसे चुंगी लेते हो. तुम्हें हमारी ओर से लड़नी चाहिए लेकिन तुम उसकी तरफ से लड़ते हो. You are from our brotherhood, but you are working for Roman government. और तुम हमारी ओर से हो लेकिन तुम रोमी सरकार के लिए काम करते हो. So people will not like him.
और लोग उसे पसंद नहीं करते थे. Matthew, he was not a social person. और जो मती है वो एक सामाजिक व्यक्ति नहीं था. And he was considered a sinner. और उसे पापी समझा जाता था. He was considered the person that you cannot meet him. और वो ऐसा व्यक्ति समझा जाता था जिसे कोई नहीं मिल सकता. And Jesus came. और यीशु आया. He met Matthew. वो मती से मिला. One day he met Matthew. एक दिन वो मती से मिला. He said, Matthew, follow me. उसने कहा मती मेरे पीछे चलो. And his life is changed. और उसका जीवन बदल गया. This sinner, ये पापी, he, this tax collector, और ये चुंगी लेने वाला, he wrote one book of the Bible. और उसने बाइबल की एक पुस्तक को लिखा. And Jesus went with him to his house. और फिर यीशु उसके साथ उसके घर भी गया. So Matthew, he gave a big party. और मती ने बड़ी से उत्सव को रखा. And this all this so-called the righteous people, the Pharisees and all the scribes, they were very angry with Jesus. और जो बहुत सारे जो लोग एक फरीसी है जो बहुत ही ज्यादा ऊंचे पद वाले लोग हैं वो सारे यीशु मसीह से गुस्से में थे. All these reverends and popes, you know, they were very angry. Why do you eat with this tax collector? He is sinner. Why Jesus, if you are Messiah, you are going to a sinner house? और ये सारे जो फरीसी है पासवान है पोप है वो यीशु मसीह को बोलने लगे कि क्यों आप उनके यहाँ जा रहे हो जो एक पापी वो चुंगी लेने वाला मनुष्य है. Friends, I want to ask you, will a man's past decide his future? और मैं आपसे मित्र पूछना चाहता हूँ कि किसी भी व्यक्ति का भूतकाल क्या उसके भविष्य को निश्चित करता है? Is repentance possible? क्या कोई पछताव संभव है? Is change possible? क्या कोई बदलाव संभव है? Let's look to the story. आइए हम इस कहानी को देखें. Luke chapter 5. लुका अध्याय 5. Oh, I'm talking this morning that every saint has a past and every sinner has a future. और आज के समय में आपसे बात कर रहा हूँ कि हर एक संत का एक इतिहास होता है और हर एक पापी का एक भविष्य. After these things, he went out in verse 27 and saw a tax collector named Levi sitting at the tax office, and he said to him, "Follow me." और इसके बाद वह बाहर गया और लेवी नाम एक चुंगी लेने वाले को चुंगी की चौकी पर बैठे देखा और उससे कहा मेरे पीछे हो ले. Bible says that Jesus, he saw this Levi and he said, "Follow me." और फिर ईश्वर और यहाँ बाइबल कहता है कि ईश्वर इस लेवी को देखा और कहा मेरे पीछे चलो. Now Jesus spoke only two words. और यीशु ने सिर्फ दो शब्द बोला. Hello, Jesus spoke only two words. और यीशु ने सिर्फ दो शब्द बोले. He said, "Follow me." उसने कहा मेरे पीछे चलो. And Jesus said these two words to many others. और यीशु ने ये दो शब्दों को बहुत सारे लोगों से भी कहा. Jesus said, "Follow me," to Peter and also to Philip. और यीशु मसीह ने फिलिप से और पत्रस से भी कहा कि मेरे पीछे चलो. Now Matthew was an income tax officer. और ये जो मती है वो जो चुंगी लेने वाले का वो कमिश्नर था. And Jesus, you know, he knew that people hate him. और वो जानता था यीशु कि लोग इससे नफरत करते हैं. But he knew this fellow is also very rich. और वो जानता था कि ये व्यक्ति बहुत अमीर भी है. But Jesus is not making any difference from a fisherman to the tax collector. और यीशु मसीह कोई अंदर को नहीं पाते हैं चाहे वो मछुआरा हो चाहे वो चुंगी लेने वाला. He said follow me to Peter and he says follow me to Matthew. और यीशु ने पत्रस से कहा कि मेरे पीछे चलो. उसने मती से भी कहा मेरे पीछे चलो. Jesus looked to Matthew in the same way as Jesus looked to Andrew. और यीशु मसीह ने जैसे मती को देखा उसी तरीके से उसने अंद्रियास की ओर भी देखा. Jesus did not make any difference. और यीशु ने किसी में भी अंतर को नहीं पाया. Now you think that you want to start a company. और आप सोचते हैं कि आप एक कंपनी की शुरुआत करनी है. Whom you will choose? आप किसे चुनेंगे? You will choose the best people of the society, right? और आप चुनेंगे जो आपके समाज के सबसे अच्छे लोग हैं. Will you choose a criminal? क्या आप किसी अपराधी को चुनेंगे? Will you choose a sinner? क्या आप किसी पापी को चुनेंगे? Will you choose Matthew, who is known for the bad things? क्या आप मती को चुनेंगे जो बुरी बातों के लिए जाना जाता था? Will you choose Matthew, who is a sinner? क्या आप मती को चुनेंगे जो एक पापी था? Friends, we are taught even not to even, you know, talk to sinners, and we try ourselves that we said we are so good and we show our, you know, from our life that we are better than others. और मित्रों हमें ये सिखाया जाता है कि हमें पापियों से बात नहीं करना है और हम ये सोचते हैं कि हम सबसे अच्छे हम दूसरे
दूसरों से बेहतर है, हम धर्मी हैं। Jesus saw him and Jesus said, "Follow me." और यीशु ने उसे देखा और कहा, मेरे पीछे चलो। But the Bible says that he left everything and started following Jesus Christ. बाइबल ऐसा कहता है कि उसने सब कुछ छोड़ दिया और यीशु के पीछे चलने लगा। See, Jesus is not looking your past. और यीशु आपके भूतकाल को नहीं देखता है। Your past will not make your future. आपका भूतकाल आपके भविष्य को नहीं बना सकता। Hello my friends, your past will not make your future. आपका भूतकाल आपके भविष्य को नहीं बना सकता। Jesus is not looking that how many sins Matthew have committed in his life. और यीशु ने इस बात को नहीं देखा कि मत्ती ने अपने जीवन में कितना सारा गुनाह किया था। And Jesus is not looking that because this person is so righteous, I will take him in my team. This person is sinner, I will not give him opportunity. और यीशु ने ऐसा नहीं बोला कि धर्मी है इसलिए मैं इसे अपनी समूह में ले लूंगा और ये पापी है इसलिए मैं इसे मौका नहीं दूंगा। Levi, he did not, Matthew did not ask Jesus anything. और लेवी यहाँ जो मत्ती है उसने यीशु से कुछ नहीं पूछा था। Bible says that Jesus asked him to follow. और बाइबल कहती है कि यीशु ने उससे कहा कि मेरे पीछे चलो। Yes, of course, Matthew needed Jesus. और हाँ, मत्ती को यीशु को यीशु की जरूरत थी। But Jesus also needed Matthew. लेकिन यीशु को भी मत्ती की जरूरत थी। हालेलुया। हालेलुया। Without sinner there is no savior. और बिना पापी का कोई भी उद्धार करता नहीं है। Jesus is the savior. और यीशु मसीह उद्धार करता है। And he knows that he has come for the sinners. और वो जानता है कि वो पापी के लिए आया। Now I want to encourage all of you. और मैं चाहता हूँ कि मैं आप आने हर एक को उत्साहित करूँ। Look down anybody in the life if the person has fallen or if the person is mistaken. आप अपने जीवन में किसी भी व्यक्ति की और आप नीची निगाह ना करें जिन्होंने भी कोई गलती की है या गुनाह किया है। Recently somebody was talking to me. और हाल ही फिलहाल में कोई मुझसे बात कर रहा था। And he was telling about that person. और वो और वो व्यक्ति किसी और व्यक्ति के बारे में बात कर रहा था। And he was saying, you know, that pastor, this pastor is from Delhi. और वो व्यक्ति बोल रहा था कि वो व्यक्ति है वो दिल्ली से पासवान है। And this pastor has done this and this and that. और वो पासवान ने ये किया है वो किया है वो किया है। And I told to this person. और मैंने उस व्यक्ति को बोला My Bible says, मेरा बाइबल ऐसा कहता है When God created this world, और जब परमेश्वर ने इस दुनिया को बनाया When God, he made human being, और जब परमेश्वर ने मनुष्य जाति को he बनाया created everything good, और उसने सब कुछ भला बनाया Everything was good, और सब कुछ भला था But a good person can make a bad decision also. लेकिन एक भला व्यक्ति गलत निर्णय भी ले सकता है Hallelujah. Hallelujah. Everyone is good. और हर एक कोई अच्छे है Many times we see, we think that God can forgive only my sins. और बहुत बार हम सोचते हैं कि परमेश्वर सिर्फ मेरे पाप को क्षमा कर सकता God है will not forgive Rose sins. और परमेश्वर रोज के पापों को क्षमा नहीं कर सकता Or Julian sin. या फिर जूलियन के पापों God will forgive only my sins. और परमेश्वर सिर्फ मेरे पापों को क्षमा करेगा Look, Jesus came for everyone. और आप देखिए यीशु हर एक के लिए आया Do not look down anybody. और किसी के भी और आप नीची निगाह ना करें Just because you are committing sin in different way does not mean you are better. और इसका मतलब ये नहीं कि अगर आप पाप किसी और तरीके से कर रहे हैं तो आप बेहतर हैं। Somebody is committing sin through lie. और कोई व्यक्ति झूठ बोलने के द्वारा पाप करता है। Another person is committing sin maybe through stealing. और उससे तो दूसरा व्यक्ति चोरी करने के द्वारा पाप करता है। Or maybe getting angry on somebody for the reason. और हो सकता है कि बिना मतलब के वो गुस्सा होकर किसी पे इस तरह से वो पाप करता है। The Bible says. बाइबल कहता है। The wages of sin is death. कि पाप की मजदूरी मृत्यु है। The wages of sin is death. पाप की मजदूरी मृत्यु है। Wages of sin is death. और पाप की मजदूरी मृत्यु है। And you need to understand that whether it is small sin or big sin, it is a sin. और आपको ये बात समझना होगा, पाप चाहे बड़ा हो, चाहे छोटा हो, वो पाप ही है. Somebody has stolen something big, and you stole something small, both are chore. अगर कोई दूसरा व्यक्ति बहुत बड़ी चीज को चोरी करता है और आप छोटी चीज को चोरी करते हैं, तो आप दोनों चोर हैं. Jesus did not make any difference. और यीशु मसीह ने उनमें कोई अंतर को नहीं लाया। The Bible says, बाइबल कहता है, meeting number one, meeting with Jesus makes change of heart possible. और बाइबल कहता है कि यीशु मसीह से हृदय वो बदल जाता है। Look at this, the life of Levi. और आप इस लेवी के जीवन को आप देखिए। Same way Jesus looked to other disciples, the same way Jesus called this Levi. और जिस प्रकार से यीशु ने दूसरे चेलों को बुलाया उसी प्रकार से इस लेवी को भी बुलाया Jesus is willing to walk with him in his present. और यीशु मसीह उसके साथ चलने के लिए वो चाह रख रहा था Maybe for this world, this Levi is a poison.
हो सकता है इस दुनिया के लिए जो लेवी है वो एक जहर है. Maybe Matthew is a troublemaker for this world. हो सकता है कि जो मती है वो इस दुनिया के लिए परेशान करने वाला व्यक्ति है. But for Jesus, he is a lost sheep. लेकिन यीशु के लिए वो एक खोया हुआ भेड़ है. Levi did not ask Jesus, come and save me, but Jesus went to him and saved him. और उस लेवी ने यीशु से नहीं कहा कि मेरे पास आइए और मुझे बचाइए, लेकिन यीशु उसके पास गया और उसने बचाया. Every saint has a past. और हर एक संत का एक इतिहास है. Every sinner has a future in Jesus Christ. और हर एक पापी का एक भविष्य है परमेश्वर में, यीशु मसीह में. When you read the story of Paul. और जब पौलुस की कहानी को आप पढ़ेंगे, in his first missionary journey, Paul is saying, और पहली सेवकाई थी जो यात्रा था, वो कहता है, now first he is saying that the thing that I don't want to do, I do it. और वो ऐसा कहता है कि जो चीजें मैं नहीं करना चाहता, मैं वही करता हूँ. I'm trying my best not to do it. और मैं बहुत कोशिश करता हूँ कि मैं इसे ना करूँ. Then he says that you know I am bad. और वो कहता है कि मैं बुरा हूँ. At the last he is saying, I am chief of all the sinners. और वो अंत में ये कहता है कि मैं सबसे बड़ा पापी हूँ. See, it is increasing. और वो यहाँ पे बढ़ रहा है. Or he is saying that the thing I don't want to do, I am doing. और वो पहला कहता है कि जो मैं नहीं करना चाहता, मैं वो करता हूँ. Then he is saying that I am now bad, I am getting worse. और वो बोलता है कि मैं और बुरा होते जा रहा हूँ. And the last he is saying, I am chief of all the sinners. और फिर वो अंत में कहता है कि मैं सबसे बड़ा पापी हूँ. Now who is this Mr. Paul? और ये अब Mr. Paulus कौन है? 14 books he has written in the Bible. और बाइबल में उसने 14 पुस्तक लिखी है. And he is saying that. और वो इस प्रकार से कहता है. And what we think about ourselves? और हम अपने बारे क्या सोचते हैं? Oh Lord, I am so holy. ओ परमेश्वर, हम लोग बहुत ही अति पवित्र इंसान है. That person is unholy. और वो व्यक्ति अपवित्र है. I am so righteous. मैं बहुत धर्मी हूँ. All your gift will come only to me. सारा आपका जो वरदान है वो सिर्फ मुझे भी मिलेगा. I am like angel. और मैं एक स्वर्गदूत के समान हूँ. In a moment I will fly. और अगले ही क्षण में बस उड़ने ही वाला हूँ. We think we lift ourselves so high. और हम अपने आप पे सोचते हैं और अपने आप को काफी ऊंचा उठा लेते हैं. That other person will say, प्रभु आप ही तो हैं, प्रभु you are the one. और दूसरा व्यक्ति कहता है, प्रभु आप ही हैं वो प्रभु. Change is possible. बदलाव संभव है. If your life has changed, अगर आपका जीवन बदला, your friend's life will change. आपके दोस्त का जीवन भी बदलेगा. Lives in the family will change. और आपके परिवार का जीवन बदलेगा. Meeting with Jesus Christ makes things possible. और यीशु मसीह से मिलने के द्वारा चीज संभव हो जाती है. Now in verse 28, Bible says, so he left all, rose up and followed him. और 28 वर्ष में तब वह सब कुछ छोड़कर उठा और उसके पीछे हो लिया. The Levi gave him a great feast in his house, and there was a great number of tax collectors and others who sat down with him. और लेवी ने अपने घर में उसके लिए बड़ी जेवनार की और चुंगी लेने वालों की और औरों की जो उसके साथ भोजन करने बैठे थे एक बड़ी भीड़ थी. See, meeting with Jesus will change the heart. और यीशु मसीह से मिलने के द्वारा हृदय बदल जाएगा. We will start believing in Jesus and having faith in God. और हम लोग यीशु मसीह में बढ़ने लगेंगे और परमेश्वर में विश्वास करेंगे. But walking with Jesus will change the lifestyle. लेकिन यीशु मसीह के साथ चलने के द्वारा आपका जीवन शैली बदल जाएगा. Lifestyle. आपका जीवन शैली. What this fellow did? और ये व्यक्ति ने यहाँ क्या किया? He used to receive money from everyone. और वो हर एक व्यक्ति से पैसे को लिया करता था. And fill his pocket. और वो अपने जेब को भरता था. But the Bible says he gave a big feast. लेकिन बाइबल ऐसा कहता है उसने बड़ी जेवनार की. He called all the tax collectors who were his friends. और उसने सारे चुंगी लेने वालों को बुलाया जो उसका दोस्त था. And he gave a party. और उसने एक पार्टी को दिया. Now before he used to think only for himself. और वो पहले सिर्फ अपने बारे सोचा करता था. Now he is thinking for his friends. अब वो अपने मित्रों के बारे सोचता है. Why should I meet this savior alone? Let my friends also have the opportunity so that they can also meet the savior. और मैं क्यों ही अकेला अपने उद्धारकर्ता से मिलूं? मैं अपने दोस्तों को भी ये मौका दूंगा ताकि वो मेरे उद्धारकर्ता से मिले. So life style will change. और जीवन शैली बदल जाएगी. The Bible says that those who are in Christ,
You know, they are a new creation and the old thing has gone. और बाइबल कहता है जो भी मसीह में है वो एक नई सृष्टि है और देखो सारी पुरानी बातें बीत गई. मेरे साथ बोलिए कि जो भी मसीह में है वो नई सृष्टि है. देखो पुरानी बातें बीत गई. अच्छा अपने आप से पूछिए क्या सचमुच में बीत गई. बोलिए अपने आपको हाथ दिखाई बोलिए क्या सचमुच में बीत गई पुरानी बातें. बीत गई क्या अपने आप से आपका दिल बोला बीत गई क्या बीत गई. सिर्फ बोलने में कि पुरानी बातें बीत गई. कहां बीत गई. अभी भी जलन होता है झूठ भी हो जाता है. सब्जी वाले से किसी तरह से अगर सब्जी कम पैसा लिया है तो देने के लिए नहीं जाते तो अच्छा अच्छा हो प्रभु का स्तुति हो पैसा बच गया. दो किलो के जगह एक ही किलो का पैसा लिया हो. किधर बीत गई पुरानी बातें. कहां बीत गई. अभी भी तो चल रहा है पुरानी बात. तो ये झगड़ा क्यों होता है लड़ाई क्यों होता है मसीह परिवार में आपस में कैसा क्यों है. क्या बीत गई. नहीं बीती है. पुरानी बातें ऐसे नहीं बीतेगी. इट विल नॉट फिनिश लाइक दिस. और ये इस प्रकार से खत्म नहीं होगा कि देखो I was before not knowing Christ, now I know Christ. बीत गए. किसको बेवकूफ बना रहे हैं. कहां बीता. Can we lie to ourselves? क्या हम अपने आप से झूठ बोल सकते हैं. बोल सकते हैं. नहीं बोल सकते. आईना देखते हैं तो मैं जब आईना देखता हूं तो प्रभु को बोलता है प्रभु मेरे समान दो चार लोगों को और मत बनाना दुनिया तबाह हो जाएगा. आपके समान बना देना कोई बात नहीं. शायद आप सरदूत प्रभु मेरे समान नहीं बनाना. डोंट मेक पीपल लाइक मी. ओ प्रभु मेरे समान लोगों को ना बना. मे बी लाइक पवन यू कैन मेक. हो सकता है कि भाई पवन की जैसा बना सकते हैं. मे बी लाइक आशीष यू कैन मेक. हो सकता है आशीष भाई के समान बना सकते हैं. अपनी भजन संहिता में क्या लिखा हुआ. अपनी भूल चूक को कौन समझ सकता है. मेरे गुप्त पापों से मुझे पवित्र. हालेलुया. भजन लिखने वाला दाऊद नो द वन हु इज क्लोज टू द हार्ट ऑफ द लॉर्ड. और वो व्यक्ति जो परमेश्वर के हृदय के सबसे पास था. व्हाट इज सेइंग. वो क्या कहता है. गिव मी अ क्लीन हार्ट लॉर्ड. ओ प्रभु मुझे एक साफ हृदय दे. I want to walk with you. मैं आपके साथ चलना चाहता हूँ. I want to talk with you. मैं आपसे बात करना चाहता हूँ. I know that we all are in war. और मैं जानता हूँ कि हम हर एक को युद्ध में हैं. Let's open ourselves. हम अपने आप को पूरी तरीके से खोल दें. Let's face the truth. और हम सच्चाई का सामना करें. Every saint has a past. हर एक संत का एक इतिहास है. But every sinner has a future in Jesus Christ. लेकिन हर एक पापी का मसीह में एक भविष्य है. Friends, when you are walking with Jesus Christ, मित्रों जब आप यीशु के साथ चलते हैं, more you are in Jesus Christ. जितना ज़्यादा आप मसीह में हैं, more you are meditating the Word of God. और जितना ज़्यादा परमेश्वर वचन में मनन करते हैं, more you are walking with Jesus Christ. जितना ज़्यादा आप यीशु मसीह के साथ चलते हैं, more you are thinking of the life of the saints in the Bible. और जितना ज़्यादा बाइबल में जो संत है उसके बारे आप सोचते हैं, more you are thinking of the life of heaven. और जितना ज़्यादा आप स्वर्ग की ज़िंदगी के बारे सोचते हैं, more you are allowing yourself to walk in the Holy Spirit. और जितना ज़्यादा आप अनुमति देते हैं अपने आप को ताकि पवित्र आत्मा में आप चले, God will clean you. परमेश्वर उतना आपको शुद्ध करेगा. Hallelujah. Hallelujah. You have to accept it. लेकिन हमें इस बात को ग्रहण करना है. Matthew accepted that he is a sinner. मती ने इस बात को ग्रहण किया कि वो एक पापी है. And he needed help. और उससे मदद की जरूरत है. And he started walking with Jesus Christ. और वो यीशु के साथ चलने लगा. Maybe he looked very good. हो सकता है वो बहुत अच्छा दिख रहा था. He is in the power of position. और वो बहुत ही अच्छे पद में था. He has so much money. उसके पास बहुत पैसे थे. But from inside he is broken. लेकिन अंदर से बुरी तरीके से टूटे हुए था. He needs a fellowship. और उसे एक संगति की जरूरत थी. He needs a friend. और उसे एक दोस्त की जरूरत थी. He needs somebody who can come and talk to him. और उसे एक व्यक्ति की जरूरत थी जो आए और उससे बात करे. And he
He just came and said only two words, follow me. He left everything and started following Jesus Christ. और फिर यीशु मसीह के पास आके सिर्फ दो शब्द बोले कि मेरे पीछे चलो और उसने सब कुछ छोड़ दिया और वो यीशु के पीछे चलने लगा. He was ready for change. और वो बदलाव के लिए तैयार था. And that's why change happened in his life. और इसीलिए बदलाव उसके जीवन में हुआ. If we are ready for change, change will happen in our life. अगर हम बदलाव के लिए तैयार हैं तो हमारे जीवन में बदलाव आएगा. The same sinner who was hated by the people, hated by his fellow Jews, he wrote a book in the Bible. और वही व्यक्ति जो लोगों के द्वारा वो नफरत किया जाता था, यहूदियों के द्वारा नफरत किया जाता था, वही व्यक्ति ने बाइबल में एक पुस्तक को लिखा. Walking with Jesus Christ will change your life. और यीशु मसीह के साथ चलना आपके जीवन को बदल देगा. Bible says Matthew gave a big party. और बाइबल कहती है मत्ती ने बहुत बड़ी जेवनार की. And so that his friends also can experience the love and the forgiveness of Jesus Christ. ताकि उसके मित्र भी उस प्रेम को, क्षमा को जो यीशु का है वो ग्रहण कर पाए. So that God can save your family members, your friends through through your salvation. और मित्र परमेश्वर ने आपको इसीलिए बचाया है ताकि वो आपके उद्धार के द्वारा आपके मित्रों को, आपके परिवार के सारे सदस्य को वो बचाए. Did you hear that? क्या आपने सुना? God has saved you so that God can save others through you. परमेश्वर ने आपको इसलिए बचाया है ताकि परमेश्वर आपके द्वारा दूसरों को बचाए. And Matthew understood that. और मत्ती ने उस बात को समझ लिया. Yes, I used to be very confused. और वो उसने कहा हाँ मैं बहुत कंजूस हुआ करता था. Oh, I used to take money from everybody. और मैं हर एक से पैसे लिया करता था. But I will not be कंजूस anymore. लेकिन अब मैं और कभी कंजूस नहीं बनूंगा. I will give. मैं दूंगा. I will give. मैं दूंगा. And he gave a big party. और उसने बहुत बड़ी जेवनार की. Called all his friends. और अपने सारे दोस्तों के साथ मिलकर. And the word of God says. और बाइबल का वचन क्या कहता है? That all of his friends, you know, they came there and they also had the equal opportunity to hear Jesus Christ. और उसके सारे मित्र वहाँ आए और उन्हें भी वो मौका मिला ताकि वो यीशु को सुन सके. Matthew was earning a good salary. मत्ती एक बहुत ही अच्छे वेतन को पाता था. Okay, from the Roman government. और रोमी सरकार से. A good position. और बहुत अच्छा पद था. Today we are worrying, you know, we are worried what will happen tomorrow. और आज हम चिंतित हैं इस बारे कि कल क्या होगा. How I will eat. मैं कैसे खाऊंगा. Who will give money. कौन पैसे देगा. Matthew did not worry for that. मत्ती ने इस बात की कोई चिंता नहीं की. He took the step of faith. उसने विश्वास कदम उठाया. Because my Savior has called, I will go and walk with him. और क्योंकि मेरे उद्धारकर्ता ने मुझे बुलाया है इसीलिए मैं जाऊंगा. And Jesus started writing a new story of Matthew. और यीशु मसीह मत्ती की एक नई कहानी को लिखना शुरू किए. Jesus wants to write a new story for your life. और यीशु मसीह आपके जीवन की एक नई कहानी को लिखना चाहते हैं. Are you open to change? क्या आप उस बदलाव के लिए आप अपने आप को खोलते हैं? Open to walk with Jesus. क्या आप अपने आप को खोलते हैं कि यीशु के साथ चले? Open to talk, open to read the Bible. क्या आप अपने आप को खोलते हैं ताकि उनसे बात करें, बाइबल पढ़ें? Jesus will sure write a new story in your life. परमेश्वर आपके जीवन में निश्चय ही एक नई कहानी को लिखेंगे. Matthew, he committed himself to Jesus Christ. मत्ती ने अपने जीवन को यीशु को समर्पित किया. He did not feel shy. उसने उसे कोई शर्म नहीं आया. What my friends will tell? ओ मेरे दोस्त को क्या बोलेगा? They will laugh at me. मेरे मुझ पे हंसेगा वो लोग? They will laugh at me. वो मुझ पे हंसेंगे? Matthew, a great man. ओ मत्ती एक महान व्यक्ति. And all his friends will criticize me. और उसके सारे दोस्त मेरा टिक्का टिप्पणी करेंगे. Matthew was not ashamed of Jesus for Jesus. और कारण वो शर्म नहीं उसे आया था. And Jesus was not ashamed of Matthew. और यीशु को मत्ती के कारण कोई शर्म नहीं आई थी. But all these people. लेकिन ये सारे लोग. Pharisees, scribes. और जो फरीसी थे. They started speaking. वो बड़बड़ाने लगे. What? क्या? Jesus. यीशु. Righteous man. इतना धार्मिक व्यक्ति. Righteous man. धार्मिक व्यक्ति. He used to preach, huh? ओ, वो तो प्रचार किया करता था. Look, he's going to sinner's house. ओ, देखो, अब वो पापी के घर जा रहा है. What? क्या? Pastor Rakesh has gone to that house. ओ, Pastor Rakesh उस घर में गए हैं. Oh, that fellow is drunkard. और वो व्यक्ति तो पियक्कड़ है. Oh, that fellow is smoking. वो व्यक्ति तो सिगरेट पीता है. How can he go there? वो वहाँ कैसे जा सकता है? He should come to me. उसे तो मेरे पास आना चाहिए. Because I do not do that sin, I do different sin. क्योंकि मैं वो पाप नहीं करता, मैं कुछ और पाप करता हूँ. So I am a better papi. तो मैं बेहतर पापी हूँ. No,
no friends, it's not like that. ओ मित्र ये ऐसा बिल्कुल नहीं है. Everybody started criticizing Jesus Christ. और हर एक को यीशु मसीह के बारे बुरा बोलने लगे. Everybody, you know, Matthew did not see his hope in his money, in his position. और मत्ती ने अपनी आशा को अपने पद में और अपने पैसे में नहीं देखा. Somebody quickly take your Bible to Psalm number 75. और कोई खोले भजन संहिता उसका अध्याय 75. 75. 75. And read verse 5 to 7. और पढ़ ले 5 से 7. What is written here? यहाँ क्या लिखा है? अपना सिंह बहुत ऊंचा मत करो. अपना सिंह ऊंचा मत करो और न सिर उठाकर ढीठाई की बात बोलो. क्योंकि बढ़ती ना तो पूरब से, बढ़ती ना तो पूरब से, ना तो पश्चिम से, ना तो पश्चिम से, और ना जंगल की ओर से आती है, ना जंगल की ओर से आती है. परंतु परमेश्वर ही न्यायी है. वह एक को घटाता और दूसरे को बढ़ाता है. वो एक को घटाता है दूसरे को बढ़ाता है. हालेलुया, हालेलुया. The progress do not come from the east, west, and in English Bible it's written from the south. और यहाँ पे लिखा है बढ़ती ना तो पूरब से ना तो पश्चिम से और अंग्रेजी बाइबल में लिखा है कि ना तो दक्षिण से. But it is the Lord who is the Lord. He lifts one person up and he puts other down. लेकिन यहाँ कहता है कि वो परमेश्वर है जो परमेश्वर एक को बढ़ाता है और एक को घटाता है. So do not depend on your finance. तो आप अपने पैसों पे भरोसा ना रखें. On your job. अपनी नौकरी पे. On your position. अपने पद में. God can lift anybody else. और परमेश्वर किसी और को ऊंचा कर सकता है. He may put you down also. और वो आपको नीचे गिरा सकता है. Number third. तीसरी बात. I told you meeting with Jesus will change the heart. और मैंने आपको बोला कि यीशु मसीह के साथ मिलने के दौरान आपका हृदय बदल जाएगा. Walking with Jesus will change your lifestyle. और यीशु मसीह के साथ चलने के दौरान आपका जीवन शैली बदल जाएगा. The last thing which is very important. और अंतिम बात जो बहुत महत्वपूर्ण है. Thinking like Jesus. और यीशु मसीह की जैसा सोचना. Makes criticism bearable. और जो भी आपका जो भी संघर्ष है. चुगली. और आलोचना आप उसे सह सकते हैं. What happened in 30 and 31? और 30 और 31 पद में क्या होता है? And there scribes and Pharisees complained against his disciples, saying, "Why do you eat and drink with the tax collectors and sinners?" Jesus answered and said, "Those who are well, no need of physician, but those who are sick. I have not come to call the righteous." But sinners to repentance. और फरीसी और उनके शास्त्री उसके चेलों से यह कहकर कुड़कुड़ाने लगे कि तुम चुंगी लेने वाले और पापियों के साथ क्यों खाते पीते हो? यीशु ने उनको उत्तर दिया कि वैद्य भले चंगों के लिए नहीं परंतु बीमारों के लिए अवश्य है. Jesus was answering three questions. और यीशु तीन सवालों का जवाब दे रहे थे. Who need a doctor? और किसे वैद्य की जरूरत है? It is not the healthy needs the doctor, but the sick person needs the doctor. लेकिन एक अच्छे व्यक्ति को नहीं, लेकिन एक बीमार व्यक्ति को वैद्य की जरूरत होती है. Who did Jesus call? और यीशु ने किसे बुलाया? I have not come here to call righteous. और मैं यहाँ धर्मियों को बुलाने के लिए नहीं आया हूँ. I have come here to call sinners. लेकिन मैं यहाँ पापियों को बुलाने आया हूँ. And what was required? और यहाँ क्या जरूरत था? Sinners must repent. कि पापी पश्चाताप करे. Friends, this morning. मित्र इस सभा में. If the world think that you are a sinner. अगर दुनिया सोचती कि आप पापी हैं. Thank God. परमेश्वर का धन्यवाद. Jesus is for you. क्योंकि यीशु आपके लिए है. If you think you are righteous. अगर आप सोचते हैं आप धर्मी हैं. If you think you are holy. आप सोचते हैं पवित्र हैं. So many holes in your life. आपके जीवन में बहुत सारे छेद हैं. Jesus is not for you. यीशु आपके लिए नहीं है. Jesus has come for the sinners. यीशु पापियों के लिए आया. Hallelujah. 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 The world think that you are a sinner. दुनिया सोचती है अगर आप पापी हैं. You have a bad name. और आपका बुरा नाम है. Like a Matthew. जैसे मत्ती का था. You are the right person. ओ आप एक सही व्यक्ति हैं. Jesus came for you. यीशु आपके लिए आया. But these Pharisees, they started talking. लेकिन ये फरीसी बात करने लगे. How can Jesus go to the sinner house? और कैसे यीशु उस पापी के घर जा सकता you है? You know anything, people will talk. आप कुछ भी करेंगे तो लोग तो बात करेंगे. Good thing or bad thing, people will talk. चाहे भला हो चाहे अच्छा, सब बुरा हो चाहे अच्छा, लोग बात करेंगे. Some people only talk. और कुछ लोग सिर्फ बात करते हैं. Other people work. दूसरे व्यक्ति काम करते हैं. Some people only talk. कुछ व्यक्ति सिर्फ बात करते हैं. Jesus, यीशु, you are पेटू. आप पेटू हैं. You see how he goes with the disciples and eat in another place also. अब देखते हैं कैसे वो चेला के साथ दूसरे घर जाता है और बहुत खाता है. It's
started calling Jesus Petu. और वो यीशु को पेटू बुलाने लगे. Why Jesus a Petu? यीशु क्यों पेटू है? He came here to give his life. वो यहाँ आया ताकि वो जीवन दे. And word says, you are going to the sinner house. और दुनिया कहती है, ओ तुम एक पापी के यहाँ जा रहे हो. You should wear white shirt like Rakesh Paul. और आपको तो भाई राकेश के समान आपको पहनना चाहिए white shirt. And maybe white trouser also. और हो सकता है white pant भी. And white shoes also. और सफेद जूता भी. And white color hair also. और बाल भी सफेद कर लीजिए. Maybe white nail polish also. White nail polish के साथ भी. White. आप पूरे सफेद हो जाएंगे. Holy an angel, right? और पवित्र स्वर्गदूत के समान. And you should sit there, okay? और वो आप बैठ जाइए वहाँ. Do not go to that house and that house. और वो घर और वो घर ना जाए. एक बीमार व्यक्ति को ही वैद्य की जरूरत होती है. A sinner needs a savior. और पापी को एक उद्धारकर्ता की जरूरत है. Bad your testimony is. मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपकी गवाही कितनी बुरी हो. I want to be like a Tony giving a party at 3 o'clock morning to the prostitutes. और मैं उस टोनी के समान बनना चाहता हूँ जो सुबह 3 बजे उस वेश्या के लिए उसने एक उत्सव को रखा था. I don't care what the world says. मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि दुनिया क्या बोलती है. Because they don't give me food. क्योंकि वो मुझे खाना नहीं देते हैं. I want to live like that. मैं उस प्रकार से जीवन जीना चाहता हूँ. Jesus came for the sinners. यीशु पापियों के लिए आया. We are here so that we can spread the good news to sinners. और हम यहाँ इसलिए हैं ताकि हम पापियों के बीच में हम शुभ समाचार को बांटें. Love those people whom nobody loves. और आप उस व्यक्ति से प्यार करें जो जो व्यक्ति को कोई प्यार नहीं करता. Spend time with those guys who are neglected and hated. और उन व्यक्तियों से आप बात करें जिन्हें नकारा जाता है और उन्हें कोई कुछ समझता नहीं है. मैं आपको उत्साहित करना चाहता हूँ. आप यीशु के साथ चले. Your lifestyle will change. आपका जीवन शैली बदल जाएगा. And you will influence those people because they also need the forgiveness and the love of Jesus. और वो प्रभावित होंगे क्योंकि उन्हें भी परमेश्वर का प्रेम और क्षमा की जरूरत है. Forget what the world says. और आप भूल जाए जो दुनिया बोलती है. World will say many things. और दुनिया बहुत कुछ बोलेगी. Somebody needs your care. और बहुत सारे लोगों को आपकी देखभाल की जरूरत है. Somebody needs that you need to go and tell them, hey, Jesus loves you. Come, you have a hope in this world. और आपको किसी को बोलने की जरूरत है कि आओ, तुम्हारे पास एक आशा है, वो यीशु है.